Preview.
नाम मेरा हिरेन कुमार पटेल है पूरा। लोग मुझे एच के बुलाते हैं, हीरो भी बुलाते हैं दोस्त लोग। मैं पैदा हुआ था गुजरात में, जब 13 साल का था वी वेंट टू यूएस, द होल फैमिली शिफ्टेड टू यूएस। और फिर आई हैव स्टडीड इकोनॉमिक्स ओवर देयर, आई हैव वर्कड ओवर देयर इन फाइनेंस एंड इंश्योरेंस एंड trading and all, so I did that, and I always knew I wanted to be an artist, so I was just waiting for the right moment when I'm ready. So मैंने decide किया सब छोड़ने का, मेरी family अभी उधर ही है, job सब छोड़ के मैं इधर आया पिछले साल to be an actor first, right? So I tried that, went for auditions and everything, anyways, leave that. उसके बाद मैंने ये गाना लिखना चालू किया था अराउंड फेब मार्च, सही हवा है इसका नाम है। उधर से चालू हुई है जर्नी, अभी जाके गाना कंप्लीट हुआ है, बहुत मज़ा आ रहा है, आई एम फीलिंग वेरी ब्लेस्ड। सबकी दुआएं साथ में हैं, जस्ट वांट टू से थैंक यू टू एवरीथिंग दैट हैज हैपेंड टू मी। First of all, what is the project? It's a music album. It's a video. Yes. So this is the first song of the album I will release. Okay. Album ka naam hoga Hawa. Okay. And who is backing the project? Which company or you are individually? This is my own thing. Achha. Like, yeah. So it will be very challenging. आप खुद produce कर रहे हैं, आप खुद market में निकालना चाह रहे हैं, क्या challenge face करना पड़ेगा आपको लगता है? मार्केट में चैलेंज यही रहता है कुछ अलग करने का, राइट? मैंने सबको सुना है, सब रैपर्स को सुनता हूँ मैं। In music, I like all kinds of music, not just rap. I listen to all kinds of, even classical Hindi music. Anyways, so rappers, मैं I think मेरा वो ही रहता है कि मैं जैसा हूँ वैसा मैं पोर्ट्रे करूँ, तो I think वो अच्छा तरीके से अलग निकल के आएगा क्योंकि मैं वैसा हूँ, तो वो ही रहता है मेरा। सब कुछ छोड़ के रैप ही करने के लिए क्यों क्या? हाँ, मैंने भी ये सोचा मैं इसमें कैसे आ गया। इट क्या होता है ना, पता नहीं चलता है हमको क्या होगा, तो हम मतलब ऐसे ही लिखते लिखते बन जाता है, तो वो आर्टिस्ट वही होता है जो अंदर से आ जाता है। okay. हम बैठने प्लान नहीं करते ये सब कि मैं ये सोमवार को लिखूँगा और परसों आप रिलीज कर दूँगा। एनीवेज, सो लेट्स, व्हाट काइंड ऑफ आर्टिस्ट यू वांट टू एस्टैब्लिश, इंडिपेंडेंट आर्टिस्ट और अ प्लेबैक सिंगर इन बॉलीवुड? आई वांट टू बी एन आर्टिस्ट ओवरऑल, नॉट जस्ट एक तो मुझे ये रैपर, सिर्फ रैपर कहलाने से अच्छा नहीं लगता। आई लाइक जस्ट बींग एन आर्टिस्ट, सो आई कैन डांस, आई कैन सिंग, आई कैन एक्ट, आई कैन परफॉर्म ऑन स्टेज। आई हैव परफॉर्म भंगड़ा लाइव ऑन स्टेज इन यू एस, कम्पीटेड इन वेरियस कॉम्पिटिशन्स, सो आई लाइक परफॉर्मिंग, बींग ऑन स्टेज एंड एक्सेप्टिंग दैट ग्रैटिट्यूड इज़ लाइक द बिगेस्ट फीलिंग
I can ever get. So that's what I want. And do you think, how will the industry accept you in the, you know, rap mood as such, as a rap artist? Because rap is not so popular in industry. Exactly. So even the song and my lyrics, I have tried to keep it like that logo samajh mein aaye. Right? Because in India, it is like that ke sabko samajh nahi aata hai. So rap, right? Because they say it so fast. But mera yehi tha ke main kaisa rakhun aur logo se baat pahunch jaye wo rap mein bhi. And what do you say with the music director Hinder sir? And yes, that's the biggest thing. We are working with Mr. Arvinder Singh ji, jinhone ye gaane ka composition banaya hai. So really blessed to have him collaborating with me in my first kind of and you know journey that I'm starting here as an artist. So it's been awesome. Thanks. It's you and your attitude, girl. Diwana tera main ho gaya hoon, girl. Class mein maujood hoon. Wow. Come and teach me, girl. You're the fly. Shikaya wale my eyes on ya. Let's show them how it's done here. One nation Hindustan. One nation Hindustan. So let's get united and cross international borders, girl. मुझे कोई connection नहीं है मेरा industry में, कोई नहीं है. मेरी family बहुत मतलब business में है, तो उनका भी कोई दूर दूर से connection नहीं है. This is like a stepping out, you know, मेरे लिए out of the family. तो वो ही बड़ी deal है. तो मैं जब मुंबई में आया, so you know भटकता रहा इधर उधर, तब मैंने दिलजान भाई को कांटेक्ट किया. सो ही शोड मी व्हाट द प्रोसेस शुड बी बिकॉज़ ही इज़ इन द इंडस्ट्री सिंस सो लॉन्ग एंड यू नो एंड हिज हार्ट इज़ गोल्डन मैन. हिज हार्ट इज़ गोल्डन बिकॉज वो सही सीधा बोलते हैं एकदम, और वो मुझे अच्छा लगता है. दैट्स इट. तो दैट्स व्हाई वी वर्क टुगेदर एंड वी विल वर्क अ लॉट मोर. सो या सर, व्हाट डू यू सजेस्ट कि क्या कहना चाहेंगे इनके बारे में जो म्यूजिक दिया आपने इस एल्बम में? सबसे पहले मैं ये कहना चाहता हूँ कि हिरेन इज़ वेरी टैलेंटेड बॉय एंड वेरी स्वीट एंड वेरी स्मार्ट ऑल्सो. मेरे पास दिलजान भाई जो कि मेरे बहुत ही प्यारे दोस्त मेरे भाई हैं, हम दोनों ने पहले भी काफ़ी काम किया है साथ में. तो वो ये एक प्रपोज़ल लेके आए कि ऐसा ऐसे रैप एंड सॉन्ग म्यूज़िक ऐसा बनाना है. तो ही इज़ द डायरेक्टर, वो इस गाने को डायरेक्ट कर रहे हैं. तो जो कॉन्सेप्ट था और जो आजकल जो चल रहा है एंड हिरेन लाइक वेरी यंग टैलेंट, तो मुझे अच्छा लगा. क्योंकि मैं हमेशा मुझे याद है कि मैंने जब भी काम किया है हमेशा न्यू एंड टैलेंटेड लोगों के साथ, और हमेशा अपना 100% देता हूँ और वो भी 100% देते हैं. तो मुझे लगता है कि ये एक बड़ी अच्छी बात है कि हिरेन के साथ मैंने ये गाना बनाया है. और बहुत ही पैपी, बहुत ही मतलब डांसिंग नंबर है और लोगों को बहुत पसंद आने वाला है. वो तो अब अक्सर लोग कहते हैं कि मैंने हटके बनाया, तो मैंने इस बार हटके नहीं बनाया, मैंने ऐसा गाना बनाया जो सबको मतलब अच्छा लगे. नहीं, म्यूज़िक आइडिया इतने घूमते हैं अंदर कि मतलब वो बाहर आने के लिए छटपटाते हैं जैसे बच्चे होते हैं ना. तो ये आइडियाज़ म्यूज़िक, ये गाने मेरे बच्चे हैं, ये हमेशा कुल बुलाते रहते हैं कि हमें यहाँ लाओ, हमें बाहर लाओ. तो जैसे ही कोई इस तरह से लाइक टैलेंट मिलता है जैसे हिरेन, तो उसमें फिर वो उस तरह का ही एक बड़ा फ्रेश गाना है. और आप जैसा कि आपने सुना है तो वो गाना भी फ्रेश है, सेम लाइक जैसे मेरा डायरेक्टर, वो भी एकदम हमेशा फ्रेश लगता है. मेरा सिंगर हिरेन, ये भी एकदम फ्रेश. तो गाना भी बहुत फ्रेश है और बहुत प्यारा आइडिया है. आप कितना इनसे संतुष्ट हैं सिंगर? नहीं, इज़ ए वेरी गुड सिंगर रैपर. इन्होंने मतलब फर्स्ट टाइम के हिसाब से, पहले मुझे लगा था कि यार बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी मुझे, बट जब माइक के सामने मैंने इनको मतलब गवाया तो बहुत ईजी हिज़े मतलब वो रियल टैलेंट है. तो मुझे लगता है कि आई एम 100% हैप्पी. और आने वाले वक्त में मैं विश भी करूँगा कि ये हिंदुस्तान के क्या दुनिया के नंबर वन रैपर बने, मिस्टर हिरेन ठक्कर. ठक्कर. तो जब ऐसा कोई बंदा आता है कि जिसको सचमुच जिसमें टैलेंट है और हम
उनको रियली कुछ इंडस्ट्री में करना है, तो हमारा फ़र्ज बनता है कि ऐसे लोगों को हम हेल्प करें. नॉट ओनली मी, मैं चाहता हूँ कि जितने भी बड़े लोग हो उनको लगे कि जितने टैलेंटेड लोग इंडस्ट्री में आना चाह रहे हैं उनको ज़रूर साथ दे. बिकॉज हो सकता है कि वो आदमी आज तो नॉर्मल है लेकिन आगे जा कर वो स्टार बन सकता है. और जितना भी मेरा तजुर्बा था वो मैंने कोशिश की कि मैं उनको हेल्प इसलिए करूँ क्योंकि पहले तो ये मेरे बहुत ही अच्छे दोस्त हैं, बहुत पुराने फैमिली फ्रेंड हैं. और जैसे वो यहाँ पर एक साल करीबन उनको हो चुका था और उनका कुछ ही वॉज इन अ प्रोसेस के कैसे कुछ बनाना चाह रहा हूँ, कैसे करूँ दिलजान, ये करूँ वो करूँ. तो आई केम इन टच विद अरविंदर जी और हमने सोचा कि एक उनके लिए एक प्रॉपर म्यूज़िक वीडियो बनाया जाए. बिकॉज रैपर एक अलग लेवल का, एक अलग टाइप का सिंगर होता है. अगर वो प्रॉपर तरीके से अपने चीज़ को एक्सप्रेस कर लेता है ना तो अच्छा रैपर कहलाता है. तो मैंने जो भी उनका देखा मुझे ऐसा लगा कि उन्होंने प्रॉपर तरीके से अपने आप को एक्सप्रेस किया और गाना अच्छा बन गया. थैंक्स टू अरविंदर जी, इन्होंने अच्छा कंपोज किया एंड इन्होंने अच्छा गा भी लिया. इनका ये कहना था कि दिलजान भाई आप डायरेक्ट कर लो इसको, लेकिन मैं मेरा एक फोकस बहुत ही स्ट्रेट है कि मैं सिर्फ एक्टिंग में ध्यान देता हूँ. आप सब लोगों को पता है मेरी और एक फिल्म भी आ रही है अभी पाशा करके, जो आप लोग ऑलरेडी मेरे गाने पर आ चुके हो, तो मैं थोड़ा बहुत उसमें बिजी हूँ. बट आई विल डेफिनेटली ट्राई माई लेवल बेस्ट टू हेल्प हिम इन ईच एंड एवरी वे बिकॉज इज़ माई वेरी गुड फ्रेंड एंड आई विश हिम वेरी गुड लक. तो पाशा फिल्म की बात करें तो क्या सब्जेक्ट होगा, कब तक आएगी और शूटिंग कहाँ? सर पाशा फिल्म बहुत जल्द आप लोग देखोगे बिकॉज ऑलरेडी हमारा रेकी वेकी हो चुका है और काफ़ी लोग उसमें इन्वॉल्व हो चुके हैं, काफ़ी आर्टिस्ट साइन हो चुके हैं. पाशा मेरे हिसाब से लेटेस्ट बाय मार्च या अप्रैल में रिलीज़ हो जाएगी. अभी दूसरा भी गाना ऑन रिकॉर्ड हो रहा है, अरविंदर जी ही कर रहे हैं दूसरा भी गाना. तो होप फॉर द बेस्ट और सारी चीज़ अच्छी तरह से होए बिकॉज आफ्टर बेसमेंट मेरा काफ़ी एक 1.5 ईयर का गैप हो गया है. मैं चाहता हूँ कि फिल्म मिलती रहे और काम करते रहे और सब लोगों को एंजॉयमेंट दिलाते रहे, एंटरटेन करते रहे. सर इस एल्बम के लिए, ये भाई का पहला एल्बम है, मैं टिप्स ये देता हूँ कि आप बस दिल से लगन से मेहनत करते रहो, चीज़ ज़रूर सफल होगी. और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, आप आज किसी भी लेवल पे हो, कोई भी लेवल पे चले जाओ, हमेशा उस लेवल पे रहना ताकि नीचे ग्राउंडेड रहना ताकि आप हमेशा अपने आप को उस लेवल तक पहुंचा सको जहां पे आपको पहुंचना है. और दिलजान भाई के लिए, जैसा कि बहुत कम लोग, जैसे उन्होंने बोला कि हमने स्ट्रगल देखा है, हमने मेहनत की है, तो ये बहुत कम लोग होते हैं कि अपने स्ट्रगल का, अपनी मेहनत का फल या फ़ायदा लोगों में बांटते हैं. तो दिलजान भाई वैसे ही इंसान है, अपना तजुर्बा, अपनी मेहनत, उसका फल वो डेफिनेटली सब में शेयर करते हैं. ये इनकी ग्रेटनेस है एंड इसलिए वी आर लाइक मोर लाइक ब्रदर, यू नो. हम लोग काम तो करते ही हैं पर हम दिल से जुड़े हैं और इसीलिए मिस्टर एच के होली किंग. तो इनके लिए भी उन्होंने जिस तरह से अपना वो दिखाया, मुझे अपना दिल दिखाया कि ऐसे करना है, तो उसी तरह से सब ने, पूरी टीम ने पूरी मेहनत की है. सर आप भी एल्बम करते रहते हैं तो आपके एल्बम में दिखाई देंगे वो कभी? हाँ क्यों नहीं, जब मैं इनको कहूँगा मुझे अपने नेक्स्ट एल्बम में ये मुझे फिर चांस देंगे. अभी तो उन्होंने होली की बनाई, उसमें मुझे उन्होंने लिया था, इन्होंने तो मुझे बुलाया था. मैं यही कहना चाहूँगी कि जिस तरह से अभी इन्होंने स्टार्टिंग करी है तो मतलब जो भी अगर कोई स्ट्रगल करता है स्टार्टिंग में तो उसके लिए बहुत मुश्किल होता है. और ये बहुत सही जगह आए हैं, बहुत अच्छे लोगों से मिले हैं, तो इनके लिए मैं यही कहना चाहूँगी और मेरी शुभकामनाएं भी हैं इनके लिए कि ये बहुत हाइट पर जाए और जो भी इनके सपने हैं, जो भी इनके ड्रीम है, वो सारे इनको हासिल हों. व्हाट अबाउट दिलजान सर एंड अरविंदर सर जो सपोर्ट कर रहे हैं उनको इस इनिशिएटिव में? सॉरी, दो लोग सपोर्ट कर रहे हैं, उनके बारे में क्या कहना चाहेंगे? जैसा कि मैं दिलजान को भी जानती हूँ और अरविंदर सर को भी जानती हूँ, बहुत अच्छे इंसान हैं. और मैं यही कहना चाहूँगी कि जो भी इनके साथ काम करेगा वो ऑफकोर्स मतलब इतने अच्छे हैं कि हमेशा सपोर्ट करते हैं. कोई भी हो, कोई भी स्ट्रगल कर रहा है बंदा या कोई भी बंदी, तो हमेशा उसका सपोर्ट करते हैं. और क्या कहूँ मैं, आपको भी तो आपने होली का, हाँ एक्चुअली मैंने खुद इनके साथ है तो होली का लेट्स प्ले होली है. और नहीं, जैस के बारे में मैं बताता हूँ. हाँ पहले मैं जैस का बता दूँ क्योंकि जैस ने मेरे साथ गाना किया था रूहे मोहब्बत, जो जी म्यूज़िक से रिलीज़ हुआ था.
फिर दिलजान और मेरे साथ किया था होली का एक गाना लेट्स प्ले होली, और अभी इस गाने में भी वो हमारे साथ पार्ट हैं। तो वी ऑल लाइक फैमिली और हम लोग सब एक साथ इसी तरह से काम करते हैं। तो लेट्स सी होप फॉर द बेस्ट। पाशा कब तक शूट होगा? सर पाशा जनवरी में शुरू हो जाएगी, क्योंकि सारा रेकी भी हो चुका है, सारे आर्टिस्ट साइन हो चुके हैं और सब लोग का ये कहना है कि मोस्टली वी आर डूइंग इन फर्स्ट शॉट इन गोवा। मुरत शॉट है वो गोवा में हो रहा है और उसके बाद हम लोग एक गाने के लिए विल बी गोइंग टू दुबई, बाकी पूरा पूरा फिल्म गोवा में शूट हो रहा है। आर्टिस्ट का नाम बताना चाहेंगे? सर उसमें काफ़ी आर्टिस्ट लोग ज्वाइन हुए हैं, जैसे कि मुश्ताक भाई है, फिर अपने अपने सबसे इम्पोर्टेंट जो मेरे आर्टिस्ट है जो शूल फिल्म में थे, मनोज वाजपेयी साहब है, काफ़ी लोगों को हम लोगों ने इन्वॉल्व किया है और हीरोइन अभी फाइनल होने में बाकी है, लेकिन बहुत जल्द वो भी हो जाएगी और वो भी वेल नोन है। सर डायरेक्टर बहुत बड़े हैं और उनकी टीम जो मुझे सपोर्ट कर रही है वो अपूर्व लाखिया साहब की टीम है जो मुझे सपोर्ट कर रही है इस फिल्म को आगे बढ़ाने में। तो इट इज़ लाइक अ फिल्म बाय अपूर्व लाखिया एंड इस टीम, तो होप फॉर द बेस्ट। इतने बड़े डायरेक्टर का सपोर्ट है, जैसे हम लोगों को सपोर्ट करते हैं तो हमें भी किसी का सपोर्ट अच्छा मिल जाता है, तो वी आर वेरी लकी कि उनका सपोर्ट है और हाँ गिव एंड टेक हमेशा होता रहता है, तो उनका सपोर्ट है। आई एम श्योर ये फिल्म अच्छी शेपअप होगी और जैसे मैंने बताया कि बेसमेंट के बाद काफ़ी टाइम हो गया तो उसके बाद मुझे कुछ अच्छा देना था, तो ये फिल्म मेरी झोली में आई है तो मैं उसको डेफिनेटली अच्छी तरह निभाऊंगा। सर ही इज़ लाइक अ बिग ब्रदर टू मी, ही इज़ सेइंग कि भाई मेहनत करते रहना पड़ेगा, इंडस्ट्री इतनी इजी नहीं है कि आप समझोगे कि यार अपूर्व मिल गया तो सब कुछ हो जाएगा, वी हैव टू वर्क हार्ड। तो वो तो जाहिर सी बात है, काफ़ी ऐसे एक्टर्स लोग आते भी है, आजकल आए भी है, मैं नाम भी नहीं देना चाहूँगा, जो बड़े सपोर्ट से आए हैं लेकिन वो कुछ कर नहीं पा रहे, तो वो चीज़ ऐसी है कि जब तक हमारे में कुछ नहीं होगा तो कुछ नहीं होगा। आप में अपने आप में विश्वास और अपने आप में टैलेंट होना बहुत ज़रूरी है, वेरी इंपॉर्टेंट इन द इंडस्ट्री, चाहे कुछ भी हो, किसी का भी बाप डायरेक्टर एक्टर प्रोड्यूसर हो, आपको अपने आप में टैलेंट होना ज़रूरी है वरना कुछ नहीं हो सकता। हाँ सर मैं थोड़ा और यंग लुक में आ रहा हूँ, मुझे 25 साल का बंदा दिखना है तो मैं और थोड़ा तो थोड़ा मुझे मैंने थोड़ा लीन बॉडी किया है और आप थोड़ी देर में देखोगे मुझे आई वॉन्ट टू गेट इन टू 6 packs। अभी तो एक भी पैक आया नहीं है लेकिन विद इन 2 months मुझे टाइम दिया गया, डेफिनेटली आई विल डू दैट। एंड सर तैयारी सबसे पहले ये बात है कि आप कोई भी जंक फूड मत खाया करो, दूसरी बात ये है कि आप जूसेस पे ज़्यादा, जूसेस यानी वो फ्रूट जूस नहीं होने चाहिए, जूसेस होने चाहिए, वेजिटेबल जूसेस उस पे रहना ज़रूरी है, बॉयल फूड पे रहना ज़रूरी है। काफ़ी संघर्ष होता है लोग जो 6 packs बनाते हैं, क्योंकि उनके सामने जब बिरयानी हो ऐसा परोसा जाता है तो उनके मुँह में भी पानी तो आता ही होगा जैसे मेरे मुँह में आता है, बट द थिंग इज अगर कुछ बनना है कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, तो ये सेम चीज़ है। आप अपने म्यूजिक डायरेक्टर को कुछ टिप्स नहीं देना चाहते हैं? सर उनको टिप्स क्या दूँ सर आप डेफिनेटली और 10 साल कम लोग दिखोगे। सर आप कुछ कहेंगे? सर जवाब दीजिए कुछ। नहीं बिल्कुल हम लोग हेल्थ कॉन्शियस हैं, बिल्कुल दिलजान भी मैं भी हम लोग मतलब जो हमारी रूटीन है दोनों ही मुझे लगता है कि आई एम प्योर वेजिटेरियन, दिलजान तो नहीं प्योर नॉनवेज, प्योर नॉनवेज और मेरा रेगुलर जिम एंड स्विम ये मेरी हॉबीज है, है ना, तो वो उसी वो मेरी दो चीज़ें हैं, बाकी तो आई डोंट ड्रिंक एंड मैं वो सबको वही कहता हूँ कि यार दारू वारू मत पिया करो। तो आपके गाने को राखी साहब बहुत लाइक करती है, उनके साथ क्या बात है? नहीं राखी सावंत बहुत अच्छी मेरी बहुत पुरानी दोस्त हैं और गॉड ब्लेस हर, उनको भी मैंने स्टार बनते देखा है, उनको उन्होंने बहुत मेहनत की है, मेरे गाने उनको पसंद आ रहे हैं तो इससे अच्छी क्या बात है, वो जिसको राखी पसंद कर लेती है वो वैसे स्टार हो जाता है। ये तो क्या है किस्मत वाली बात होती है संजय भूषण जी, प्रियंका चोपड़ा के नसीब में निक जोन्स तो अभी थोड़ी देर अभी से बहुत मिलती बहुत है अभी थोड़ी देर अभी अभी थोड़ी देर प्रियंका चोपड़ा के बारे में मुझे कहने दो। अभी तो निक जोन्स ये है कि जो जिसके नसीब में होता है, अरविंदर पाजी जैसे आपके नसीब में जो गाना था सब तो में, हाँ मैं एक्चुअली प्रियंका चोपड़ा जी की जगह मैं माधुरी दीक्षित जी को ज्यादा पसंद करता हूँ, शायद अगर अभी भी
अभी भी अगर अब इस उम्र में भी वो कहेंगे तो मैं उनसे शादी करने को तैयार हो जाऊंगा एक्चुअली, क्योंकि मैं उनको बचपन से पसंद करता हूं। तो इंडस्ट्री में दूसरी कोई एक्ट्रेस ऐसी हुई नहीं जिसको मैं पसंद करूं, एक्चुअली वही एक वन ओनली एक्ट्रेस हैं जिनको मैं बहुत ज़्यादा पसंद करता हूं बचपन से। तो आपकी उम्र कितनी है बचपन से? आप तो अभी बच्चे ही हैं। उम्र